अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम बनाएंगे अलसी की पिन्नियाँ। अलसी की पिन्नी बनाने के लिए हमें चाहिए अलसी आधा किलो, इसे अच्छी तरह साफ़ कर लें। गुड़ या चीनी आधा किलो, देसी घी आधा किलो, गेहूं का आटा आधा किलो, गोंद 100 ग्राम, नारियल कटा हुआ 100 ग्राम, बादाम कटे हुए 100 ग्राम, किशमिश 1 टेबलस्पून, इलायची पाउडर 1 टीस्पून। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अलसी को भूनेंगे। पैन को अच्छी तरह गर्म कर लें, फिर इसमें अलसी डालें। अब इसे भून लेंगे। अलसी हमारी अच्छी तरह भून चुकी है। इसके भुनने की अलामत ही यही होती है, एक तो इसमें से चटकने की आवाज़ें आती हैं और दूसरा इसका थोड़ा सा कलर चेंज हो जाता है और ये थोड़ी सी फूल जाती है। अब हम इसे उतार लेंगे। अब हम गूंद को फ्राई करेंगे। घी गर्म हो चुका है। अब इस देसी घी में हम गूंद को फ्राई करेंगे। आंच स्लो रखें ताकि गूंद अंदर तक पक जाए। ये देखें, गूंद भी हमारी अच्छी तरह फ्राई हो चुकी है। ये फूल जाती है और ये साइज़ भी डबल हो जाती है। अब हम इसे भी निकाल लेंगे। अब हम इसी घी में आटे को भून लेंगे। थोड़ा सा और घी शामिल करेंगे।
आटे को अच्छी तरह भूनेंगे। आटा हमारा अच्छी तरह भून चुका है। ये देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया है। इसे बिल्कुल स्लो आंच पे भूनें। इसे स्लो आंच पे भूनते हुए तकरीबन मुझे 10 मिनट हो गए हैं। अलसी ठंडी हो चुकी है। अब हम अलसी को ग्राइंड कर लेंगे। ये देखें हमने अलसी का पाउडर नहीं बनाया, इसको दानेदार पीसा है। अब हम अलसी को भूनेंगे। पैन में देसी घी डालें, फिर अलसी डालेंगे। इसे हम ज़्यादा नहीं भूनेंगे क्योंकि इसे हम ग्राइंड करने से पहले अच्छी तरह भून चुके हैं। अलसी हमारी भी अच्छी तरह भून चुकी है। अब हम शीरा बनाएंगे। पैन में गुड़ डालें, साथ ही 1 कप पानी डालें। 1 कप मैंने हाफ गिलास पानी इसमें डाला है। साथ ही इसमें इलायची पाउडर डालें। मिक्स करें। पिनिया बनाने के लिए हम 1 तार की चाशनी तैयार करेंगे। ये देखिए चाशनी तैयार है। इसके लिए ऐसे ही हमें 1 तार की चाशनी चाहिए। अब इन सब चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अलसी में भुना हुआ आटा डालें। चूल्हा बंद है। अलसी में भुना हुआ आटा डालें। नारियल कटा हुआ डालें।
बादाम डालें, गोंद पीस के डालें, जैसे ही ये फ्राई हो जाती हैं ये आसानी से पीसी जाती हैं। ये देखिए फूल जाती हैं फ्राई होने के बाद, और इन्हें आसानी से ऐसे पीस लेते हैं। किशमिश डालें, और अब ये शीरा डालकर इसे मिक्स करेंगे। और इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। इसे उस वक्त तक मिक्स करते रहेंगे जब तक कि सारी चीज़ें अच्छी तरह हल ना हो जाए। जब देखें कि सब चीज़ें अच्छी तरह मिक्स हो गई हैं, फिर इनकी पिन्नियाँ बनाना शुरू करेंगे। पिन्नियाँ गरम गरम की ही बनती हैं। जैसे ही ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए फिर से की पिन्नी नहीं बनती। ऐसे थोड़ा सा लेके इसे हाथ में अच्छी तरह प्रेस करें। फिर इसे गुलाई की शेप दें। ये देखिए पिन्नी रेडी है। इसी तरह थोड़ा सा पार्ट पकड़ें, हाथ में अच्छी तरह प्रेस करें। अगर अच्छी तरह प्रेस नहीं करेंगे तो ये जुड़ेगी नहीं। फिर इसे गुलाई की शेप दें। ये देखिए पिन्नी रेडी है। ये देखिए पिन्नी रेडी है। पिन्नियाँ हम सारी बना चुके हैं। देखिए उम्मीद है दोस्तों आपको आज की रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।